और फ्रेंड्स, तो आपके इंस्टाग्राम रील्स वीडियो को अपलोड करने के बाद आपकी रील वीडियो का साउंड ऑफ हो जाता है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूं, आप उसको किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। आपके अगर रील वीडियो का साउंड ऑफ होता है तो उसके पीछे काफी सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये भी है, जैसे मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलता है, दिस ऑडियो इज नो लॉन्गर अवेलेबल। ठीक है, इस तरीके का भी देखने के लिए मिलता है। या फिर हो सकता है किसी भी प्रॉब्लम से आपको जो रील का साउंड है वो यहाँ पे ऑफ हो जाता है। तो यार इस वीडियो के अंदर मैं सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है शिवम त्रिपाठी और आपका स्वागत है शिवम रजनीश यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि मैं इस चैनल पे आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप भी अपने इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स इंक्रीज करना चाहते हो तो आपको एक भी रुपया नहीं देना है और आपको एकदम फ्री में फॉलोअर्स मिलने वाले हैं और आपको नॉन ड्रॉप फॉलोअर्स मिलने वाले हैं। तो अगर आपको वाला वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां जाके आप वीडियो को देख सकते हो। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो अगर आपके रील वीडियो को अपलोड करने के बाद उसका साउंड ऑफ हो जाता है तो यहाँ पे मैं आपको 2 स्टेप बताने वाला हूँ, और अगर आप उन दोनों स्टेप को कंप्लीट कर लेते हो तो ये वाला प्रॉब्लम आपका लाइफ टाइम के लिए सही हो जाएगा। तो जो सबसे पहला स्टेप है वो आप यहाँ पे समझ लीजिए। जब भी आप यहाँ पे किसी रील वीडियो को अपलोड करते हो तो आप एक चीज का ध्यान रखो कि आपको करना क्या है। आप यहाँ पे कोई रील वीडियो शूट करो एंड उसके बाद यहाँ पे ऊपर की साइड आपको इस तरीके का ऑप्शन मिलता है डाउनलोड वाला, वहां से जाकर उसको डाउनलोड कर लो एंड अपनी गैलरी में उस रील वीडियो को ले आओ और वहां से आप उसको एडिट भी कर सकते हो। और एडिट करने के बाद जब भी आप उसको रील वीडियो पे अपलोड करते हो तो आप उसको अपनी ओरिजिनल साउंड में डालें, जिससे होगा क्या, मान लो जिस बंदे का आपने साउंड यूज किया है वो अगर अपनी ऑडियो को डिलीट भी कर देता है तो उससे आपकी रील वीडियो को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वहां पे आपका ओरिजिनल साउंड होगा, तो वहां से आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। तो इस स्टेप को यूज करके आप अपनी ऑडियो ऑफ प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक स्टेप और बता देता हूँ, और ये काफी कमाल का स्टेप है, और अगर आप इसको यूज कर लेते हो तो आपका लाइफ टाइम के लिए ये वाला प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं आ चुका अपने इंस्टाग्राम आईडी पे, और आईडी पे आने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, मैंने एक रील वीडियो पे शूट किया था एक वीडियो एंड उसको एडिट करके अपनी गैलरी पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं उस वीडियो पे चला जाता हूँ, ये रहा ये वाला वीडियो। तो यहाँ पे मैं करता क्या हूँ, उसका ओरिजिनल ऑडियो यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है नीचे, इस पे मेरे को टैप करना है एंड यहाँ पे यूज ऑडियो पे मेरे को टैप करना है। तो यहाँ पे यूज ऑडियो पे टैप कर लेता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, उस पर टैप करना है एंड यहाँ से उस वीडियो पे चला जाता हूँ जो मैंने एडिट करके रखा हुआ था इसी साउंड पे। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ एंड यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देता हूँ। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा ऐड पे क्लिक किया और यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा टाइम लग रहा है, चलिए मैं वेट कर लेता हूँ, आपको भी वेट कर लेना है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे जो हमारा प्रोसेसिंग है वो यहाँ पे खत्म हो चुका है और यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर की साइड म्यूजिक का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा, तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से जो इसका ओरिजिनल ऑडियो है उसको आपको बिल्कुल एकदम स्लो कर देना है, मतलब एकदम ये मान लो कि एकदम 0 डाउन कर देना है। और जो आपका यहाँ पे ओरिजिनल साउंड है वो आपको ऑन कर देना है, मतलब कैमरा ऑडियो लिखा हुआ है इसको आपको एकदम हाई कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे अगर इस रील वीडियो को अपलोड करते हो तो वो जो बंदा है जिसका आपने ऑडियो यूज किया है, अगर लाइफ टाइम में वो कभी डिलीट भी कर देता है तब भी आपका रील वीडियो को जो साउंड है वो यहाँ पे ऑफ नहीं होगा। और इस तरीके से अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है, मान लो आपके किसी भी प्रॉब्लम से जो आपका रील वीडियो का साउंड है वो यहाँ पे ऑफ हो रहा है, तो अगर आप इस तरीके से अपने रील वीडियो को अपलोड करते हो तो ये वाला प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। आई होप सो आज की वीडियो आपको काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी जोर से कर देना। और अगर आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पे कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, और अगर आपका कमेंट बॉक्स से रिप्लाई नहीं आता तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं कभी किसी और वीडियो पे, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।